الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج وقال تبارك وتعالى في مقام آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا كفيناك المستهزئين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما حاضرین جمعہ حالات حاضرہ کی مناسبت سے خطبہ جمعہ کا جو موضوع منتخب کیا گیا ہے وہ ہے اہانت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہماری ذمہ داریاں. حضرات انبیاء اور رسولوں کی شان اقدس میں گستاخی، ان کی توہین، ان کا استہزاء اور ان کا مذاق، آج یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس کی تاریخ بہت پرانی ہے. جب سے انبیاء اور رسل کا سلسلہ اس زمین پر شروع ہوا، ان کی توہین کرنے والے، ان کی شان میں اہانت آمیز جملے اور باتیں کہنے والے پیدا ہوتے رہے ہیں، اور ان کی اہانت اور استہزاء اور توہین کی جاتی رہی ہے. نوح علیہ السلام، جنہیں آدم ثانی کہا جاتا ہے، جب اللہ تعالی نے نوح علیہ السلام کے لیے اشارہ دے دیا کہ میں اب اس قوم پر عذاب بھیجنے والا ہوں، ان کی سرکشیوں کی وجہ سے، ان کے عناد اور دین سے بغاوت کی وجہ سے اب یہ لوگ ایمان لانے کے قابل نہیں رہ گئے، اس لیے اب اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، اب میں عذاب بھیجنے والا ہوں. لہذا نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ آپ ایک کشتی بنا لیجئے، انتہائی خطرناک قسم کے طوفان کا، سیلاب اور سیلابی طوفان کا عذاب ہوگا، آپ ایک کشتی بنا لیجئے اور اس میں جو بھی آپ کے ماننے والے ہوں، یا بعض تفسیروں کے مطابق مخلوقات کی جتنی بھی اجناس ہیں سب کے ایک ایک جوڑے اس میں سوار کر لینا. بہرحال جب نوح علیہ السلام نے کشتی بنانی شروع کی، لمبی چوڑی کشتی، تو کلما مر علیہ ملأ من قومہ سخروا منہ، قوم کے وہ لوگ جو نوح علیہ السلام کی دعوت کے نام ماننے والے تھے، استہزا کرتے، سخروا منہ، تمسخر اڑاتے، کیا کہتے،
ये इतनी बड़ी कश्ती कहाँ चलाओगे? रेगिस्तान के अंदर चलाओगे? इतना बड़ा पानी का कोई ज़खीरा तो है नहीं यहाँ कहीं जहाँ आप कश्ती बना रहे हो। सखिरु मिन्हु, तमस्खुर उड़ाते, मजाक करते, इस्तेहज़ा करते नूह अलैहिस्सलाम का। नूह अलैहिस्सलाम फरमाते फ़ैन तस्खरु मिन्ना फ़ैन्ना नस्खरु मिनकुम कमा तस्खरून। आज जैसे तुम हमारा तमस्खुर उड़ा रहे हो, हमारा इस्तेहज़ा कर रहे हो, एक वक्त आएगा देख लेना कि हम तुम्हारा इस्तेहज़ा करेंगे, हम तुम्हारे ऊपर हंसेंगे, तुम अल्लाह के अदाब के शिकार होगे और तुम्हारी हंसी की जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोग बड़े बेहया थे, यहूदी बड़ी बेशर्म कौम थी, बेहयाई की इंतहा ये थी कि ये लोग बरहना नहाते थे, इज्तमाही गुसलखानों में नहाया करते थे, बरहना भी और गुसलखानों में इज्तमाही गुसल किया करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम तनहाई में पर्दे में गुसल किया करते थे। अब बजाय इसके कि मूसा अलैहिस्सलाम की ये लोग खूबी तस्लीम करते, इसको इस्तेहज़ा करते, मजाक उड़ाते मूसा अलैहिस्सलाम का, और इंतहाई भोंडा किस्म का मजाक। किस तरह का मजाक उड़ाते? कहते कि मूसा अलैहिस्सलाम माअदल्लाह की शर्मगाह में कोई ऐब है जिस लिए ये बरहना नहीं होते, छुप कर नहाते हैं, तनहाई में नहाते हैं। कौम की तरह से, आम तौर से कौम जिस तरह से गुस्ल करती है उस तरह से मूसा गुस्ल नहीं करते। नऊज़ु बिल्लाह। या अय्युल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आदौ मूसा। सूरह हुजरात में अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ ईमान वालों, तुम इस तरह से मत हो जाना जिस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मूसा अलैहिस्सलाम को ईज़ा दी, तकलीफ़ पहुँचाई, उनका तमस्खुर उड़ाया, उनका इस्तेहज़ा किया, उनकी तौहीन की, तुम इस तरह से मत हो जाना। फ़बर्राहुल्लाहु मिम्मा क़ालू, जो कुछ इस्तेहज़ा मूसा अलैहिस्सलाम का ये उड़ा रहे थे, जिस बात के ज़रिए से तौहीन कर रहे थे मूसा अलैहिस्सलाम की, जो बुनियाद थी उनकी, मूसा अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाने की जो बुनियाद थी, अल्लाह ताला ने उससे मूसा अलैहिस्सलाम को बरी करार दिया, बरी करार दिया। फ़बर्राहुल्लाहु मिम्मा क़ालू, अल्लाह ताला ने अपने नबी का दिफा कैसे किया और बरात का इजहार कैसे किया। फ़बर्राहुल्लाहु मिम्मा क़ालू, मूसा अलैहिस्सलाम अपने इस्तेहज़ा करते, मूसा अलैहिस्सलाम का इस्तेहज़ा करते, तमस्खुर उड़ाते, चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम बहुत सी मूसा अलैहिस्सलाम का इस्तेहज़ा किया गया, मजाक उड़ाया गया, तमस्खुर किया गया, ठट्ठा किया गया, और न जाने कितने कितने अंदाज से मूसा अलैहिस्सलाम का तमस्खुर उड़ाया। मूसा अलैहिस्सलाम अपने गुस्ल कर रहे थे, मूसा अलैहिस्सलाम तन्हाई में गुस्ल कर रहे थे, अलग तरीक़े से गुस्ल कर रहे थे, तो गुस्ल करते हुए इन्होंने, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना कपड़ा, अपना लिबास एक पत्थर पर रख दिया, एक पत्थर पर मूसा अलैहिस्सलाम ने रखा, और जब मूसा अलैहिस्सलाम नहा करके गुस्ल करके फरागत हासिल की तो ये पत्थर करीब था कि मूसा अलैहिस्सलाम कपड़े को उठाते और इस्तेमाल करते, ये पत्थर भागने लगा, ये पत्थर मूसा अलैहिस्सलाम का लिबास लेकर के, कपड़ा लेकर के भागने लगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हजर सौबी, हजर सौबी, पत्थर मेरा कपड़ा दे दे, पत्थर मेरा कपड़ा दे दे, और इस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम अपनी आशा को लेकर के, अपनी लाठी को लेकर के और पत्थर का ताकुब करने लगे, पत्थर का पीछा करने लगे। चुनाचे ये पत्थर जा करके जहां यहूदियों की एक जमात मौजूद थी वहां तक ये पत्थर दौड़ते हुए गया, और मूसा अलैहिस्सलाम ने वहां ताकुब करके वहां जा करके कहां, ये पत्थर कहां जा करके ठहरा, जहां बनी इसराइलियों की एक जमात थी वहां जा करके ये पत्थर ठहरा,
और चुनाचे फिर पूरी जमात ने देख लिया कि माज़ल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम बेऐब हैं। मूसा अलैहिस्सलाम पर जो इस्तेहज़ा और जो तमस्खुर और जो मजाक उड़ाया जा रहा है जिस बुनियाद पर वो और जिस तरह से तौहीन की जा रही है, वैसी कोई बात मजाक उड़ाने की, इस्तेहज़ा करने की और आपकी शर्मगाह के हवाले से ऐब का इल्ज़ाम लगाने की अल्लाह ताला ने इस तरह से बरात का इजहार फरमाया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ौ मूसा फबर्रअहुल्लाहु मिम्मा क़ालू। अल्लाह ताला ने जो कुछ यहूदियों ने मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से इल्ज़ाम और इत्तेहाम लगाए, अल्लाह ताला ने, ये सही मुस्लिम की रिवायत है, इस रिवायत के ज़रिए से और इस हवाले से अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को की बराअत और मूसा अलैहिस्सलाम का दिफा किया। इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से, ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से भी ईसा अलैहिस्सलाम का इस्तेहज़ा किया गया, मजाक किया गया और तमस्खुर उड़ाया गया। किस तरह से क़ुरान पाक में इस बात का ज़िक्र वजाहत के साथ है कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बिना बाप के पैदा फरमाया, अपनी कुदरत से, अपनी मशीयत से ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बिना बाप के पैदा फरमाया। जब ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से हुई तो मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से हुई, फ़अतत बिही क़ौमहा तहमिलु क़ालू या मरियम लक़द जीत शैयन फ़रिया। मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से जब ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई अल्लाह ताला की मशीयत और अल्लाह ताला की हिकमत से, तो मरियम अलैहिस्सलाम जब ईसा अलैहिस्सलाम को ले करके कौम के अंदर आए, फ़ातत बिही क़ौमहा क़ालू या मरियम लक़द जीत शैयन फ़रिया, तो लोगों ने मरियम अलैहिस्सलाम पर इत्तेहाम लगाया, इल्ज़ाम लगाया कि मरियम कितनी बुरी बात तुमने कर डाली। या मरियम लक़द जीत शैयन फ़रिया, या उख्त हारून मा काना अबूक इमरा सौइन। ऐ हारून की बहन, तुम्हारे बाप ना तो कोई बुरे आदमी थे, वमा कानत उम्मु के बगिया, और ना ही तुम्हारी माँ माज़ल्लाह फाहिशा थी और बदकार थी। इस तरह से ईसा अलैहिस्सलाम पर माज़ल्लाह वलदुज़्ज़ना होने का इत्तेहाम लगाया गया। मा काना अबू किमरा सौई वमा कानत उम्मु के बगिया, फाशारत इलै क़ालू कैफ़ा नुकल्लिमु मन काना फ़िल महदी सबिया। मरियम अलैहिस्सलाम ने ईसा अलैहिस्सलाम जो भी शीरखार बच्चे थे उनकी तरफ इशारा किया और कहा, फ़ाशारत इलैहि क़ालू कैफ़ा नुकल्लिमु मन काना फ़िल महदी सबिया। कहा लोगों ने, मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे की तरफ, ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया, ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया कि इस बच्चे से पूछ लो कि इसका बाप कौन है, इसकी माँ कौन है। फ़ाशारत इलैहि क़ालू कैफ़ा नुकल्लिमु मन काना फ़िल महदी सबिया। कौम ने कहा कि इस बच्चे से हम कैसे बात कर सकते हैं जो अभी गोद में है, बड़ा छोटा बच्चा है। क़ालू कैफ़ा नुकल्लिमु मन काना फ़िल महदी सबिया, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल-किताब व जअलनी नबिया। ईसा अलैहिस्सलाम खुद बोल पड़ते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम खुद गुफ्तगू करते हैं और क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम शीर खारगी के उम्र में, बचपने के उम्र में, तफूलत की उम्र में बात करते हैं, इन्नी अब्दुल्लाह मैं अल्लाह का बंदा हूँ, आतानी अल-किताब अल्लाह ताला मुझे किताब अता फरमाने वाला है, वो जालनी नबिया अल्लाह ताला मुझे नबी बनाने वाला है। लिहाजा इस तरह से अल्लाह ताला ने अपने नबी नूह अलैहिस्सलाम को, इसी तरीके से अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को, इसी तरीके से अपने नबी ईसा अलैहिस्सलाम को ये जो इन पर इत्तेहामात लगाए गए, इनकी तौहीन और तस्दीक की गई, अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत खासा से इन्हें इनके इन पर जो इल्ज़ामात लगाए गए अल्लाह ताला ने उन्हें इन इल्ज़ामात से बरी करार दिया। हजरात, जहाँ कहीं भी शान रिसालत में, शान नबूवत में गुस्ताखी की गई और उनकी इहानत और तौहीन की गई, उनका इस्तेहज़ा किया गया, उनका तमस्खुर और मजाक उड़ाया गया, ये इंसानी तारीख़ है कि जब भी
ناموں سے رسالت پر انگشت نمائی کی گئی ہے، جب بھی انبیاء کی شان میں گستاخی کی گئی ہے اور ان کی توہین کی گئی ہے تو اہانت کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ نے کڑی سے کڑی گرفت فرمائی ہے، سخت سے سخت سزا اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ انسانی تاریخ گواہ ہے، انسانی تاریخ شاہد ہے کہ شان رسالت میں اہانت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے سخت سے سخت مواخذہ کیا ہے اور سخت سے سخت انہیں ایزا دی ہے اور سزا دی ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری کے حوالے سے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ملا، وانذر عشیرتک الاقربین، اے نبی آپ قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے اور انہیں اسلام کی طرف بلائیے، انہیں توحید کی طرف بلائیے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ گئے۔ صفا پہاڑی پر چڑھ کر کے ایک آواز لگائی، یا صباحا، یہ وہ جملہ تھا، یہ وہ کلمہ تھا کہ کسی خطرے کے وقت اس جملے کو ادا کیا جاتا تھا یا یہ صدا لگائی جاتی تھی جب کوئی جماعت یا کوئی ٹیم جب کسی بستی پر حملہ آور ہونے والی ہوتی تھی تو اس طرح کی آواز لگائی جاتی تھی۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر یہ آواز لگائی، یہ ندا لگائی، یا صباحا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ندا اور یہ آواز سن کر قریش کے سبھی لوگ جمع ہو گئے۔ جب سبھی لوگ جمع ہو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بتلاؤ، یہ صفا پہاڑی کے پیچھے اگر میں تمہیں اس بات کی خبر دوں کہ ایک لشکر چھپا ہوا ہے جو تم پر حملہ آور ہونے والا ہے، کیا تم میری اس بات کی تصدیق کرو گے؟ کیا تم میری اس بات کو مانو گے؟ لوگوں نے کہا، ما جربنا علیک الا صدقا، ہم نے ہمیشہ آپ کو سچ پایا ہے، لہذا ہم آج بھی آپ کی اس بات کو سچ مانیں گے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سچائی کا اعتراف کروا لیا تو کہا، سن لو، فإنی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، میں تمہیں دردناک اور شدید ترین عذاب کی دھمکی دے رہا ہوں، سزا کی دھمکی دے رہا ہوں کہ اگر تم ایمان نہیں لائے، اگر تم نے توحید کا اقرار نہیں کیا تو عنقریب دردناک عذاب سے دوچار ہونے والے ہو، دنیا کے اندر بھی آخرت کے اندر بھی۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت توحید جب سب کے سامنے پیش کی، سب خاموش ہیں، سب خاموش ہیں، صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک چچا بد نصیب ابو لہب کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے، تباً لکا یا محمد الہذا جماعتنا، محمد تمہارا ستیہ ناس ہو، تم تباہ و برباد ہو، تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، کیا تم نے ہمیں اسی لیے جمع کیا تھا؟ یہ گستاخی آپ کے چچا ابو لہب نے کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کریمانہ دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دفاع میں یا اس کے رد عمل میں ایک جملہ تک نہیں کہا، لیکن اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اہانت، آپ کی شان میں توہین اور استہزاء اور گستاخی پسند نہیں آئی، اللہ تعالیٰ غضبناک ہوا اور سورہ لہب جیسی سورہ اسی وقت اتار دی اور کہا، تبت یدا ابی لہب، جو جملہ ابو لہب نے استعمال کیا تھا، تباً لکا یا محمد، وہی جملہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا، تباً لکا یا محمد کے بجائے، محمد تمہارا ستیہ ناس ہو کے بجائے، اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، ابو لہب تمہارا ستیہ ناس ہو، تمہارے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، نہ تو اس کا مال کام آیا اور نہ ہی اس کی کوئی کمائی کام آئی۔ کیسے؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد اس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں توہین آمیز اور استہزاء آمیز جملے استعمال کرنے کے کچھ ہی دنوں کے بعد یہ ایک بیماری میں مبتلا ہوا، جسے مفسرین عدسیہ نامی بیماری کہتے ہیں، گلے میں پھوڑے ٹائپ کی ایک بیماری پیدا ہوئی۔ یہ بیماری سڑات قسم کی تھی اور سڑات کے ساتھ ساتھ یہ بیماری متعدد بھی تھی، یعنی ایک سے دوسرے کو بھی لگتی تھی، چنانچہ اسی بیماری میں یہ ہلاک ہو گیا، اسی بیماری میں یہ موت کے گھاٹ اتر گیا
और मौत के घाट जब उतर गया तो इसकी बीमारी चूँकि एक से दूसरे को लगती थी, इसलिए इसके बेटों ने तजहीज़ और तकफीन के लिए, इसके कफन दफन के लिए न इसके बेटे इसके करीब आए, न इसकी बीवी इसके करीब आ रही थी, न इसके रिश्तेदार इसके करीब आ रहे थे, यहाँ तक कि इसकी लाश बदबूदार होने लग गई। तो लोगों ने आर दिलाई, लोगों ने शर्म दिलाई कि कैसे बेशर्म हो कि तुम इसकी लाश तक कहीं दफन करने का इंतज़ाम नहीं कर रहे हो। मुफस्सरीन लिखते हैं कि ये लोग करीब नहीं आए, अब भी करीब नहीं आए। हबशियों को बुलाया मुआवजे पर, कुछ हबशी आए और किसी तरह से लकड़ी वगैरह के ज़रिए से इसे ढकेल कर या लकड़ी से कहीं दूसरी जगह मुंतकिल करके और गढ़ा खोद करके और दूर से लकड़ी से घसीट करके ढकेल करके उसे उस गढ़े में डाल दिया और जानवरों की तरह से उसे इस गढ़े के अंदर दफन कर दिया। ये अंजाम है शान रसालत में गुस्ताखी करने वाले अबू लहब का। यही नहीं बल्कि सही मुस्लिम की एक रिवायत है हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, हदीस नंबर 2781। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स ईसाई मुसलमान हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो गया, यहाँ तक कि सूरह बकरा और सूरह आल इमरान वगैरह याद कर ली और अल्लाह और पढ़ा लिखा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे वही के लिखने के लिए मुकर्रर फरमा दिया। मुख्तसर अर्ज़ करता हूँ, कुछ ही दिनों के बाद फिर ये मुर्तद हो गया, ईसाइत मज़हब फिर से कबूल कर ली और मुर्तद हो गया था, कोई बात नहीं थी। इर्तदाद ये उसका काम है, उसका अंजाम उसे लाहिक होने वाला है, लेकिन इर्तदाद के साथ साथ शान रसालत में ये गुस्ताखी करने लगा कि मोहम्मद को कुछ नहीं आता है, न उनके पास वही आती है, न इल्हाम आती है, मैं जो कुछ लिख करके देता था मोहम्मद वही लोगों के सामने पेश करते थे। इस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में शान रसालत में इस्तेहज़ा और गुस्ताखी करने लगा, आपकी तौहीन करने लगा। कुछ दिनों के बाद ही इसकी इस हरकत पर अल्लाह ताला ने इसकी पकड़ की, इसका मुआखदा किया और ये मर गया। मरने के बाद इसके साथियों ने, इसकी कौम ने इसे दफन कर दिया। दफन करने के बाद सुबह देखा गया कि इसकी लाश कब्र से बाहर पड़ी है, सही मुस्लिम की रिवायत है। इसके साथियों ने कहना शुरू किया कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की हरकत है, चूँकि वहाँ से मजहब इस्लाम तर्क करके ईसाइत की तरफ आ गया, इसलिए जिद की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने किया है। दूसरे दिन हदीस के अल्फाज हैं कि और गहरा गढ़ा, यानी कब्र को और गहरा करके इन लोगों ने खोदा और फिर दूसरे दिन दफन किया। दूसरे दिन भी सुबह देखा गया, लोगों की आँखों ने देखा कि ज़मीन ने इसे बाहर फेंक दिया है, ज़मीन ने इसे कबूल नहीं किया है, इसे बाहर फेंक दिया है। दूसरे दिन भी इन्होंने यही गुमान किया और यही इल्ज़ाम लगाया कि माद अल्लाह ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का की हरकत है। दूसरे दिन और गहरा, तीसरे दिन और गहरा गढ़ा खोदा और उसे और गहराई के साथ गढ़े खोदने के बाद दफन किया। तीसरे दिन भी दुनिया की निगाहों ने देखा, दुनिया की आँखों ने देखा कि ज़मीन ने बाहर फेंक दिया है। अब उन्हें यकीन हो गया कि ये माज़ल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की हरकत नहीं है, यहाँ अल्लाह ताला की तरफ से कोई अदाब है इस पर, या कोई गैबी ताकत जो है या गैबी क़ुव्वत जो है उसे ज़मीन से बाहर फेंक दे रही है। चुनाचे फ़जालहु मंबूदन, हदीस के अल्फाज हैं कि फिर इसकी कौम ने लाचार होकर के उसे बाहर ही, यूँ ही उसकी लाश को बाहर ही फेंक दिया और फिर उसकी लाश को जानवरों ने, दरिंदों ने और परिंदों ने नोच नोच करके खाया और फिर वो इस तरह से शान रसालत की में गुस्ताखी के अंजाम में अपने कैफरे किरदार को पहुंचा। हजरात, ये अंबिया की शान में गुस्ताखी करने वालों की एक तारीख़ है। इसके अलावा बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं कि जिन्होंने भी अंबिया की शान में गुस्ताखियाँ की हैं वो कैफरे किरदार तक पहुँचे हैं, वो एक न एक दिन अपने अंजाम तक पहुँचे हैं। हजरत अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन, ऐ नबी आप घबराएं नहीं, आप फिक्र ना करें, आप अपनी दावत में लगे रहें, हम आपका इस्तेहज़ा करने वालों के लिए काफ़ी हैं,
हम उनसे इंतकाम ले लेंगे, हम उनसे बदला ले लेंगे, हम उन्हें उनके अंजाम तक और उन्हें के कैफरे किरदार तक पहुँचा देंगे। अल्लाह ताला ने ख़ुद गवाही दी है, अल्लाह ताला ने ख़ुद वादा किया है हजरात। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखिया करने वालों से अल्लाह निमट लेगा। हमें और आपको चाहिए कि हमारा क्या किरदार है, हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं और हमें क्या करना है, अपनी जिम्मेदारियों को अंजाम दें। हमारी जिम्मेदारियां हजरात हरगिज़ हरगिज़ ये नहीं हैं कि शान रसालत में गुस्ताखी करने के एक्शन रिएक्शन में हम सड़कों पर उतर जाएं, सरकारी जायदादों को नुकसान पहुंचाएं या गैर सरकारी जायदादों को नुकसान पहुंचाएं या किसी तरह की फितना किसी तरह का फितना और फसाद बरपा करें, किसी तरह से लड़ाई और झगड़े की नौबत आए। हजरात इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता, इस्लाम लड़ाई झगड़े की इजाज़त नहीं देता है। हजरात हमारा किरदार क्या होना चाहिए इस सिलसिले में, एक्शन रिएक्शन जिसको लेना है वो हुकूमतें हुआ करती हैं। इनफरादी तौर से किसी भी शख्स को कोई कतई इजाज़त नहीं है कि वो कोई एक्शन और रिएक्शन करे। हजरात आज का नौजवान शान रसालत में गुस्ताखी पर अपनी जिम्मेदारियाँ सिर्फ ये समझता है कि हम सड़कों पर चले जाएँ, एहतजाज कर लें, प्रोटेस्ट कर लें, चिल्ला लें, रास्ते जाम करके लोगों के लिए तकलीफ़ का सबब बन जाएं, बस हमारी जिम्मेदारियां ख़त्म हो गई। हजरात ये एक्शन ये रिएक्शन और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस का ये दिफा नेगेटिव है, पॉजिटिव नहीं। पॉजिटिव क्या है? पॉजिटिव दफ़ा ये है कि हम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें। जो इल्ज़ामात और इत्तेहामात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से लगाए जाते हैं वो बेबुनियाद हैं, मुस्तकिल एक मौजू है, मुस्तकिल एक बहस है, ये बेबुनियाद है। इसमें कोई इस एतराज़ में कोई ताकत नहीं, कोई माकूलियत नहीं। लिहाजा पॉजिटिव दिफा शान रसालत का ये है कि हम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें, इस हवाले से ख़ास तौर से पढ़ें जिससे हवाले से एतराज़ात किए जाते हैं, हम खुद भी जानें और हमारे अपने बिरादरान वतन जो इल्मी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रिसालत में गुस्ताखियां करते हैं उन्हें आपकी सीरत का इल्म नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस अजीम शख्सियत के मालिक थे, आपका किरदार क्या था, आपका अखलाक क्या था, ये लोगों को पता नहीं है, इसलिए लोग आपकी शान रिसालत में इस तरह की हरकतें कर दे रहे हैं। हजरात आज हम नामूस रसालत के लिए सड़कों पर उतरते हैं, नौजवान उतरता है, नमाज का पाबंद नहीं है, नमाज का पढ़ने वाला नहीं है, नमाज का एहतमाम करने वाला नहीं है, एहतजाज के लिए सड़कों पर उतरता है, दाढ़ी नहीं है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत दाढ़ी नहीं है लेकिन एहतजाज के लिए उतरता है। प्यारे पहले प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में नाफिज़ कर, फिर लोगों को शान रिसालत से गुस्ताखी करने के लिए उनके दिफा शान रिसालत की में गुस्ताखी और नामोस रिसालत के दिफा में फिर बाद में सड़कों पर उतरना। हजरात आप असलाफ़ की सीरत को पढ़ें, अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह जब नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रसालत में असाफ़ अन नसरानी नामी एक शख्स ने गुस्ताखी की और गुस्ताख आमेज़ बातें कहीं तो एक किताब लिख डाली, अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल, अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल नामी एक मुस्तकिल किताब लिख डाली, कितनी तकरीबन 700 पेज की, जिसमें नामूस रसालत का अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने दिफा किया और मुख्तलिफ पहलुओं से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एतराज़ करने वालों जिस वक्त एतराज़ किया गया था उसका भी और दीगर एतराज़ात के मुदल्लल जवाब दिए। इसी तरीके से पंडित स्वामी दयानंद ने जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रसालत में गुस्ताखी करते हुए रंगीला रसूल नामी एक किताब लिखी, रंगीला रसूल कि ये रसूल माज़ल्ला रंगीला है, जैसा कि आज कहा गया कि माज़ल्ला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहवत परस्त थे, इसलिए अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से उनकी कमसिनी में शादी की। हजरात ये रंगीलापन और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकद्दुस पर एतराज़ किया गया, आज भी किया जा रहा है, उस वक्त जब एतराज़ किया गया तो अल्लामा सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ने
मुकद्दस रसूल नामी, रंगीला रसूल के जवाब में मुकद्दस रसूल नामी एक किताब लेकर के और शान रिसालत का या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकद्दस का दिफा किया। हजरत ये पॉजिटिव पहलू है कि आप मुस्बत अंदाज में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का दिफा करें। हजरत आज लोग नहीं जानते, आज खुद मुसलमान भी नहीं जानते, इसलिए आपकी सीरत को नहीं जानते, इसलिए ये एतराज़ात किए जाते हैं। लोगों को मालूम होना चाहिए। मैं अपने बरादरान वतन से कहना चाहूँगा, जो लोग भी इस गलत फहमी के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से और ख़ास तौर से इस मौजू के हवाले से गलत फहमी के शिकार हैं, उन्हें सोचना चाहिए कि हमारे नबी अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहला निकाह किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। 25 साल की उम्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी खातून से निकाह कर रहे हैं अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जब अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 40 साल हो चुकी है। एक 25 साल का वो नौजवान, अभी आप नबूवत के मनसब पर फायद नहीं हैं, अभी दुनिया का हर फर्द आपको हाथों हाथ ले रहा है, आपकी तारीफ़ कर रहा है, आपकी खसूसियात का डंका बज रहा है। अगर आप चाहते तो मक्का की किसी भी खातून और किसी भी लड़की से निकाह कर सकते थे। अगर आप पैगाम निकाह किसी भी लड़की को भेजते तो शायद रद्द नहीं किया जाता, क्योंकि अभी आप जब मनसब नबूवत पर फायज नहीं थे तो दुनिया का बच्चा मक्का का बच्चा आपको अजीज समझता था, आपको प्यारा समझता था और आपकी खूबियाँ मुसल्लम थी। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कुंवारी से निकाह करने के बजाय खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ऐसी खातून से निकाह किया, और उम्र का तफावत तो देखो, मेरे नबी की उम्र 25 साल है और अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 40 साल की हो चुकी हैं। उम्र भी ज़्यादा है, उम्र के ज़्यादा होने के साथ साथ दो शौहरों से बेवा हो चुकी हैं, यानी दो शौहरों का इंतकाल हो चुका है। दो शौहरों से बेवा खातून से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐन जवानी में निकाह करते हैं, और वो भी इस निकाह के बाद तकरीबन 25 साल तक, जब तक ये अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में हैं, तब तक किसी खातून से आपने निकाह ही नहीं किया। अगर मेरे भाई और दोस्तों, लोग इस पहलू को नज़रअंदाज क्यों कर देते हैं, माज़अल्लाह अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो बात कही जाती है उसमें कुछ भी सच्चाई होती तो एक वो नौजवान जो अपनी जवानी, कड़ी जवानी, ऐन जवानी की उम्र को एक खातून, सिर्फ़ एक खातून, वो भी बेवा खातून, 40 साल की खातून के साथ पूरी अपनी जवानी की 25 साल में शादी करता है और फिर 25 साल मजीद 50 या बल्कि 53 साल तक सिर्फ एक बीवी पर गुजारा करता है, कैसे कहा जा सकता है माज़ अल्लाह कि मेरा नबी रंगीला रसूल था, माज़ अल्लाह कि मेरा नबी शहवत परस्त था, कैसे कहा जा सकता है। और आगे बढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, उसके बाद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब शादियां करनी शुरू की 11 औरतों से शादी की, तो अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अलावा जो भी ख़वातीन आपकी ज़ौजियत में आई, सब की सब क्या थी, सब की सब बेवा या मुतल्लका थी। एक भी कुंवारी खातून से मेरे नबी ने शादी नहीं की, सब की सब जितनी भी शादियां की गई अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अलावा सब के सब बेवा थी। ये बेवाओं को सहारा देने के लिए, बेवाओं का हाथ पकड़ने के लिए, बेवाओं की दादरसी करने के लिए मेरे नबी ने यह अमल अंजाम दिया था। और भी हिकमतें हैं हजरत, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से जो बात कही जाती है कि 9 साल में अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया, उस माहौल को लोगों को पढ़ना चाहिए। अरब में आम तौर से रिवाज था उस वक्त आम तौर से रिवाज था। मेरे भाई और दोस्तों, लड़कियों की बलूगत का इन्हिसार आबो हवा, खाने पीने और जुग्राफियाई हालात की बुनियाद पर होता है। अरब के जुग्राफियाई हालात ऐसे थे, खाना पीना, खाने पीने के इंतज़ाम और इसी तरीके से माहौल की बुनियाद पर, माहौल गर्म माहौल की बुनियाद पर आम तौर से अरब में ये माहौल था कि 9 साल 10 साल की उम्र में लड़कियां बुलगत को पहुंच जाती थीं। यही वजह है कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया, आप जानते हैं कि शान रिसालत में एतराज़ करने के लिए कुफ्फार, मुशरिकीन, यहूद, मुनाफिकीन लम्हा मौका तलाश करते थे। कोई भी मौका मिलता एतराज़ और आप पर अंगुश नुमाई के लिए वो मौका छोड़ते नहीं थे। अगर यहाँ ये बात काबिल एतराज़ होती तो मुशरिकीन मक्का एतराज़ क्यों नहीं करते, और कुफ्फार मक्का, यहूद और इसी तरीके से मुनाफिकीन एतराज़ क्यों नहीं करते। इंसानी तारीख शायद है, इस्लामी तारीख शायद है कि उस वक्त किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया। मालूम हुआ कि ये उस
वक्त आम सी बात थी। उस वक्त लड़कियां इस अरब के आबो हवा की बुनियाद पर वहां खाने पीने की चीज़ें खजूर थी और इसी तरीके से ऊँटनी का दूध था, ये चीज़ें गर्म हुआ करती हैं और गर्म आबो हवा की बुनियाद पर मुल्कों और शहरों के जुग्राफियाई हालात की बुनियाद पर लड़कियां कम उम्री में बुलूगत को पहुँचती हैं। और इसके अलावा बहुत सारे जवाब हैं जो इस हवाले से दिए जा सकते हैं। मेरे भाई और दोस्तों, मेरे नौजवानों, जज्बातियत में आने के बजाय, जज्बात में आकर के गाली गलूज बकने के बजाय और किसी तरह से तोड़फोड़ करने के बजाय, आपका इस्लाम ये कहता है कि अमन पसंदी के साथ जिस मुल्क में रहो वहाँ के कवानीन को फॉलो करो। कवानीन को फॉलो करके हमारी असल जिम्मेदारी ये है, आज हम सुन्नत से कोसों दूर, आज हम नमाज से दूर, आज हमारा चेहरा मोहरा नबी अकरम सल्लम की सीरत और सुन्नत से मुखालिफ है, आज हमारा लिबास सुन्नत से मुखालिफ है, सुन्नत के मुखालिफ है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुखालिफ है, और फिर जज्बात में आकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा के लिए निकलना, ये इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। तफसीलात और हैं, इस्लाम में तो प्रोटेस्ट की भी इजाज़त नहीं है, इस्लाम में तो प्रोटेस्ट की इजाज़त नहीं है। हजरात, आप अपने किरदार के ज़रिए से लोगों को मुतासिर करो, प्रोटेस्ट के बजाय अपने अखलाक के ज़रिए से। एक आखिरी बात कह करके अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ। बात अभी फौरी तौर पर जहन में आई कि किरदार आपका बुलंद हो तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह बिरादराने वतन सब के सब ऐसे नहीं हैं जो आपके दुश्मन हैं। यकीनन अल्लाह ताला ने लोगों को फितरत सलीमा अता फरमाई है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के से अपना सरो सामान लेकर के बाहर जा रहे हैं, हिजरत के लिए जा रहे हैं, मक्के से अपना सरो सामान लेकर के हिजरत के लिए जा रहे हैं। सही बुखारी में तफसीली रिवायत है, मैं इख्तसार के साथ अर्ज़ करके बात ख़त्म करता हूँ। बाहर जा रहे हैं, इब्नु दगन्ना नामी एक मुशरिक मिलते हैं और कहते हैं अबू बकर कहाँ जा रहे हो? कहा आपकी कौम हमें चैन से जीने नहीं देती, अब हिजरत करके जा रहा हूँ। कहा फ़ैन मिसलका ला यखरुजु वला युखरज, अबू बकर आप जैसा खूबियों वाला इंसान ना तो किसी बस्ती से निकले और ना ही उसे निकाला जाए, खुद नहीं जाए और ना ही लोग उसे निकालें। फ़ैन मिसलका ला यखरुज वला युखरज, आप जैसा खूबियों वाला इंसान किसी बस्ती से नहीं निकल सकता और ना ही उसे निकाला जा सकता है। चलिए मैं गारंटी लेता हूँ, मैं ज़मानत लेता हूँ कि कोई शख्स आपको कुछ नहीं कहेगा, आपको किसी तरह का ईज़ा नहीं पहुँचाएगा। हजरात, खूबियाँ पैदा कीजिए, अपना किरदार बुलंद कीजिए, इंशाअल्लाह लोग आपके करीब आएंगे। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि रब्बुल आलमीन हमें प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत और आपके दास से बे इंतहा मोहब्बत करने की, अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ रखने की तौफीक अता फरमा, और आपकी सीरत को अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ रखने का मतलब यह है कि आपकी सुन्नतों को हम अमली जामा पहनाएँ। सुबह से लेकर के शाम तक ज़िंदगी की सारी जो छोटी बड़ी सुन्नतें हैं, रब्बुल आलमीन उसे हमें अपनी ज़िंदगी में उतारने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन हम सबको जब तक दुनिया में जिंदा रख, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रख, खात्मा हो तो इस्लाम और ईमान पर हो। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म फस्तग़फिरूहु इन्नहू वल गफूरुर रहीम। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल क़ुरआनिल अज़ीम वनफ़अनी वइय्याकुम बिल आयाति वज़िक्रिल हकीम इन्नहू तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रहूफुर रहीम।